राम राम भाई। तो भाई आज हम अपने एचएमटी पर कलर करने वाले हैं। कलर करना भाई काफ़ी ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है मैं आपको रीज़न बताता हूँ। देखो भाई, ये भाई काफ़ी गंदा कलर हो गया और भाई इससे भाई हमारी लुक भी काफ़ी गंदी आती है। तो भाई पहले का आप लुक देख सकते हो, ये रहा भाई पहले का लुक। और अब भाई फटाफट से कलर करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं लुक कैसी आती है। तो भाई कलर का काम चालू करते हैं।